Heavy rains have caused severe waterlogging in some areas of Ambala district in Haryana. Water has entered homes, resulting in the destruction of furniture and personal belongings. ग्राउंड फ्लोर में सारा फर्नीचर खत्म हो गया, सब कुछ खत्म हो गया लोगों का, और अभी भी कोई उम्मीद नहीं लग रही कि इतनी जल्दी से पानी निकल जाए. Local residents say that snakes, insects and rats are coming out, making things even more difficult. सब कुछ है जी, सांप भी हैं, कीड़े भी हैं, बल्कि अभी यहाँ पे चूहे भी हैं, काफी कुछ है यहाँ पे. बहुत परेशानी का सामना हो रहा है लोगों का. फिर भी चलो दिक्कतें ठीक होंगी धीरे धीरे. घर के अंदर 4 फीट पानी है मैम, और खाने की समस्या, पीने की कोई चीज नहीं मिल रही, कुछ भी दूध की और सब समस्या है. पानी में निकल कर आना हमने कितनी मुश्किल हो है. Besides household stuff, vehicles are also submerged in water and have suffered damages. गाड़ियां भी सबकी आवाज लगाने लग गई, जिस तरह बैटरी खराब होगी तो गाड़ियों में भी पानी अंदर चला गया है. Electricity supply has also been affected, with people facing long power cuts. Water supply has also been impacted. एक तो बारिश और बाढ़ की वजह से जो बिजली की लाइनें डैमेज हुई हैं या पानी भर जाने की वजह से जहां सब स्टेशंस की वर्किंग इफेक्ट हुई है, एक तो वहां की समस्या है. और दूसरा, कई जगह जहां पानी भरा हुआ है वहां डी वाटरिंग के लिए कनेक्शंस देने की बात है. कौशल्या डैम के पास हमारे 3 फीडर जो हैं वो हिमशिखा की तरफ जा रहे थे, वो बारिश की वजह से बह गए. इसी तरह से बरवाला में पावर हाउस में पानी भर जाने की वजह से समस्या आई थी, वो भी पानी निकलवा करके वहाँ भी बिजली रिस्टोर करने की कार्रवाई की गई है. The state government and the local administration have swung into action to pump out water from affected areas. The authorities have assured the public that they are making all attempts to restore normalcy.